जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है यूट्यूब चैनल वाले हो। और सुनाओ, तबीयत से ठीक है, सब खैरियत है। ये यार रौन पई खड़ी है तो पता नहीं पई कित्थों है पई। कनक नूं पानी लाया होया है ते ये चेक करो, ये नज़ारे चेक करो पिंडां थावां दे। पिंडां थावां दे माहौल पिंडां थावां नाल ही ने यार, बाकी शहरां दे माहौल शहरां नाल हैं। मेरा बचपन सारा जिहड़ा है ना पिंडां थावां च ही गुजरा है। बाकी जिहड़ा है ना जवान होए हैं तो उदों दे शहर च ही आए, कम से कम ही 12-13 साल हो गए शहर च ही मैनू। हुण मैं जिहड़ा ना ड्यूटी तो छुट्टी आया पिंड, ते तुहानूं पिंड दा नज़ारा विखा रही हां, चेक करो तुसीं। बाकी यार मेरे यूट्यूब चैनल नूं प्लीज़ रिक्वेस्ट है जिहड़ा है ना लाइक कीता करो यार, अच्छा कमेंट कीता करो। ये चेक करो, इसको बोलते हैं कई। ये चेक करो, ये कणक नूं पानी लगा होया ने, ये वेखो। ओ सामने टूल चला खड़ा। कैसा है पिंडा थावां दा माहौल, बेहतरीन है। ये चेक करो, ये बगला है। ये शहरां च मैं तो अज तक नहीं वेखा ये बगला, ये पिंडा थावां च ही हुंदा है ज़्यादा। ये चेक करो, ये बगला है। ये साग है, असी इसनूं बरसीन बोलते हैं, लेकिन शहरां जिहड़ा है ना साग बोलते हैं। ये चेक करो, ये कणक है। ये चेक करो, ये जिहड़ी सामने पई है ये तूड़ी है, जिहड़ी कबर जी बनी हुई है ना, तूड़ी दी थड़ है पई, ठीक है। ये वो सामने टूल चला खड़ा है, वो सामने टूल चला खड़ा। चलो तुहानूं मैं विखाना, नाले पानी पीना, त्रें लगी हुई है। ते बाकी ये ज़मीन जिहड़ा है ना ये मेरे नानकां दी है। प्लीज़ यार यूट्यूब चैनल नूं लाइक कीता करो, मेरे अच्छे जिहड़े है ना व्लॉग वेख कीता करो जिहड़ा है ना। बाकी अल्लाह खैर करसी फॉर यू, ते हुण तुसीं लै जानी है वीडियो। ये दाली ने चेक